राम राम सभी को। आज मैं डे 22 कम बैक। सुबह गर्म पानी पीकर फ्रेश और आज हमने करी सूर्य नमस्कार। उसके करी शाम पे भी नहा धो के मम्मी के साथ खाए फ्रूट। पहुंचा किचन में बनाए शानदार शानदार चिल्ले। खा पी के हम निकले काम पे। शाम को पहुंचे बनाए खिचड़ी, खाए खजूर और टर्फ स्क्वाड एरिया पहुंचे थे वक्त खजूर लिया। योगराज सिंह क्रिएट एकेडमी का योगा सेशन। उसके बाद करिए अपने वर्कआउट स्टार्ट करी, स्किपिंग, हैंडस्टैंड, वॉक, थोड़े फ्रंट रोल, साथ में डंबल चंबल मारे। उसके बाद हमने करी स्ट्रेचिंग एज यूजुअल। फिर उसके बाद फ्री होके पहुंचे मंदिर। ट्यूजडे था, फिर क्या था, घर पहुंचे, खाना खाया, मांजे, बर्तन हुए, सारे काम। बोलो जय जय श्री राम।